नमस्कार, आई एम लता Saberwal सेठ एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग इमेज एम्पावरमेंट। आज का जो वीडियो है इसमें मैंने दो चीज़ें कंबाइन की हैं। मुझसे बहुत से लोगों ने पूछा है कि मैं मोटा काजल कैसे लगाती हूँ वो डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊं, लेकिन एक और चीज़ उसमें ऐड की है, वो ये है कि इस काजल को आप बारिश के मौसम में और गर्मियों के मौसम में कैसे लगा सकते हैं ताकि स्मच ना हो। बहुत से लोगों की ये कंप्लेन होती है कि हम जो काजल लगाते हैं वो फैल जाता है, स्मच कर जाता है। तो इस पे मैंने जो ट्रिक सिखाई है वो ये है कि उससे काजल फैले नहीं, स्मच नहीं हो। दिस इज़ वेरी गुड फॉर मॉनसून्स एंड ऑल्सो फॉर समर सीजन। इस वीडियो में मैंने एक और चीज़ कंबाइन की है, वो है एक्सट्रीमली बेसिक मेकअप। इतना हल्का मेकअप जो कि अगर आप चाहें तो घर पर भी करके रह सकते हैं, या आपको बिल्कुल कहीं आसपास जाना हो तो भी कर सकते हैं। वेरी इजी, इट हार्डली टेक्स 2 मिनट्स, बस 2-3 मिनट से ज़्यादा उसमें समय नहीं लगता है और बहुत ही नेचुरल और हल्का मेकअप है। बहुत से लोगों को सिर्फ काजल लगाना पसंद होता है, वो अपने चेहरे पर और कोई मेकअप नहीं करते लेकिन काजल ज़रूर लगाते हैं। तो ये जो काजल की ट्रिक मैंने बताई है, ये अगर आप चाहें तो सिर्फ सनस्क्रीन लगाकर उसके ऊपर भी कर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो जो मेरा एक्सट्रीमली बेसिक मेकअप है जो मैंने इस वीडियो में सिखाया है उसके ऊपर भी कर सकते हैं। सो लेट्स गो अहेड विद एक्सट्रीमली बेसिक मेकअप एंड थिक काजल विच इज स्मच प्रूफ। डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर पढ़िए।
Thank you so much for watching. Please subscribe.